well, because others. So I want all of you your camera on first of all before we begin with the session, because it's mandatory. I want two people to enact a scene. Who are talking with each other. There is a scene, a situation that I will give. So who would like to volunteer? Please raise your hand. Please raise your hand, all those people. I need two kids. Arnav Bhargav, turn on your camera. Akshita, turn. Now, this time, children, if I'll have to say you one time again, for me, you are absent in the class. So all those children who are here present, their camera should be on, else you are absent from the class. Be very clear about this. So even if your name flashes here, for me, you are absent. So you will be marked absent for this class. Be very clear on this. Okay. Akshita, will you take one role? Right? And I want another role to be taken by? Yes, ma'am. Akshita. I want another role to be, okay, Gracie is willing to take the other one. Fine. So, I'll put both of you in spotlight. Okay, Akshita and Gracie. The situation is, jaise two friends hain, neighbor ke friends samajh lijiye aap. Okay, you are enjoying a coffee in the afternoon and you are talking with each other. Okay, so this is the situation. Okay, and you have to talk to each other. Let me just see. Okay. Give me a minute. Okay. I'm trying to create, I'm not very good at it. I'm trying to create the breakout room for both of you. I'll give you 2 minutes. Aap discuss kar lo, aapko kya baat karni hai. Theek hai? So that you two can talk here. Okay, Gracie and Akshita. So this will be your personal room where you can stay and you can discuss ki what you would like to talk in front of everyone. Okay, so situation aapko samajh aa gaya. You are two friends and neighbors who are enjoying a cup of coffee and you are gossiping and talking to each other. Okay, all right. So assign Manali. Akshita and Gracie. Will 2 minutes be sufficient for you to talk, both of you? Just show me thumbs up. Raise yes. Right? Discuss karne ke liye? Okay. Okay. I have done this, but is it really clear or under room? No. How to really retain it start? Thank you.
I don't see both of them here. They are in the meeting, it means. Right. So in the meanwhile, I'll tell you हम सब ने क्या करना है, ठीक है? Now when these two people will come back here and have the conversation in front of us, जब वो हमारे सामने बात कर रहे होंगे, तो हमने उनकी कॉन्वर्सेशन को ध्यान से ऑब्जर्व करना है. ओके? सो ऑब्जर्व में हम क्या करेंगे, हम उनका बात करने का ढंग देखेंगे, उनका बॉडी लैंग्वेज ऑब्जर्व करेंगे, उनके एक्सप्रेशंस ऑब्जर्व करेंगे और उनका कंटेंट भी. ओके? सो दिस इज व्हाट यू हैव टू डू. डिड इट स्टार्ट, डिड इट नॉट स्टार्ट? ओके, लेट मी जस्ट एंटर वंस एंड सी. मैम बाबा मैम ब्रेकआउट रूम से मेन सेशन में आ रहे हैं मैम. यू म्यूटेड. ओके, कुड यू एंड ग्रेसी बी देयर टू टॉक? मैम हम टॉक करते हैं, बार बार नेटवर्क पता नहीं, हम मेन सेशन में आ जाते हैं. ओके, जस्ट चेक नाउ. ओके, आई विल बी लुकिंग एट देम इन. ग्रेसी इज हियर? नो मैम, नो, वेयर इज ग्रेसी गॉन? अक्षिता, प्लीज टर्न ऑन योर कैमरा. ओके, ग्रेसी हैज सर्टेन नेटवर्क इश्यू बिकॉज वो बार बार साइन आउट हो रही है. ओके, विराट प्लीज अनम्यूट योर सेल्फ. ओके, अक्षिता आर यू देयर? यस, यू आर देयर.
ओके बोथ ऑफ यू आई विल पुट यू इन स्पॉटलाइट जस्ट स्टार्ट द कॉन्वर्सेशन दैट वेज क्योंकि नेटवर्क इशू आ रहा है किसी के साइड से जिस वजह से ना वी आर अनेबल टू ज्वाइन एंड देयर इज वन मोर पर्सन आई हैव सेड विराट विराट आई एम पुटिंग यू ऑल्सो इन स्पॉटलाइट एंड अदर्स वॉट वी हैव टू डू इज विराट टर्न ऑन योर कैमरा राइट एंड वी हैव टू ऑब्जर्व देयर टॉक देयर स्टाइल ऑफ टॉकिंग बेसिकली ग्रेसी यस Then I have not any network issue, ma'am. But I am, ma'am. But my screen black आ रही है. ma'am. But हमारे Wi-Fi and full network आ रहे हैं यहाँ पे. बेटा आप breakout room room के लिए भी मुझे available नहीं दिख रहे. आप बार-बार not signed in दिख रहे हो मुझे वहाँ पे. जबकि अक्षिता and I we did went, we both were there, but you were not there. विराट आप बेटा बार बार म्यूट क्यों कर रहे हो अगर म्यूट करोगे तो बात कैसे करोगे बेटे प्लीज अनम्यूट आई सेंड यू मल्टीपल प्रॉम्प्ट्स टू अनम्यूट योरसेल्फ ही हैज अगेन सम इश्यूज ओके ग्रेसी यू कम बैक हियर I can't hear both of you. बस मुझे regular classes तक ही आपका conversation सुनाई दिया है. Okay, fine. Let's mute here. Okay, it's sufficient conversation that you guys have done. Okay. Now, all the people who were listeners here, I want you all to think for a while. जब आपने इन दोनों को बात करते हुए देखा, तो आपको किसका talking style अच्छा लगा और क्यों लगा? You have to tell me that. So, whose conversation or style of speaking was more engaging and why? Akshita's or Gracie's? Mohammed Shoaib? Yes, ma'am. Please answer. What? Please answer whose talking style was engaging and why. आपने दोनों का conversation सुना था बेटा? मैम मुझे मेरी आवाज मैं यहाँ पे आवाज clear नहीं थी मैम उनकी. Shoaib, I think it's high time we should come out of these excuses now in life. Okay, Ananya, please unmute. Yes, ma'am. Whose style of talking was engaging? And why? Ma'am, Akshita. Okay. Ma'am, why? Because Akshita. Because what, beta? What is the reason? आपको क्यों ऐसा लगा बताइए मैम इसलिए क्योंकि जो अक्षित है उसने जो बीच बीच वो अक्षिता वो क्रेसी को ही देख रही थी बट बीच में क्रेसी कहीं और देखने लग गई थी Alright, so according to you, उसका आई कॉन्टेक्ट सारा टाइम था ग्रेसी का बीच में हट गया था
right? Yes, ma'am. Do you think eye contact is important thing for communication to happen? Yes, ma'am. All right. Good point that you've spotted. Okay. Tanishka? Yes, ma'am. Please answer. Ma'am, me Akshita ka style acha laga tha. Okay, what's the reason? Ma'am, humara bhi reason yehi hai jo jisne bhi bola tha. Kya bola tha beta reason? Ma'am, unhone bola tha kyunki jo sara dhyan jo tha Akshita ka wo Gracie par Gracie ko hi dekh rahi thi, but jo Gracie hai usko unhone kahin aur dekha tha isliye. Okay. Harsh, please unmute. Yes, ma'am. Yeah, please answer. Ma'am, I mean Akshita ka style acha laga. Wo focus bhi kar rahi thi lines pe aur good English bhi bol rahi thi. Okay. So somewhere if I see Harsh wants to say ki wo jaise communicate kar rahi thi, proper language ka use kar rahi thi, which is why he found Akshita's conversation was better. And Gracie's, okay. Anyone else wants to say? Arnav, you want to add something? Ma'am, Gracie. Okay, why Gracie? No, ma'am, Akshita, Akshita, ma'am. Gracie, why can't you do that? Koi competition thoda na tha, beta. Ma'am, because ma'am, Gracie, ma'am, kahin aur hi dekh rahi thi, ma'am. Achha, theek hai. To Akshita kahin aur nahi dekh rahi thi, isliye Akshita, aur koi reason? Main dekh rahi thi. Okay, aur koi reason? If you ask me, for me, both of them had certain strengths. जैसे आपने अक्षिता का कहा focus था, eye contact था. Yes, that is important in communication. Second, आपने कहा कि वो क्या बोल रही थी, वो बहुत clear था. हम सबको समझ आ रहा था clarity से ना, clearly बात हो रहा था. लैंग्वेज दोनों ने ही सिंपल लैंग्वेज यूज किया, तो ये दोनों की स्ट्रेंथ थे. दोनों को क्लैरिटी था कि अच्छा मुझसे ये क्वेश्चन पूछा है तो मुझे ये आंसर देना है, मुझसे ग्रेसी ने जो पूछा है अक्षिता ने ये कहना है, अक्षिता ने जो क्वेश्चन पूछा है ग्रेसी ने ये आंसर देना. कोई ऑफ द ट्रैक तो नहीं था ना कि अगर ग्रेसी ने पूछा कि तुम सॉरी अक्षिता ने पूछा कि तुम्हें पता है फर्स्ट एग्जाम कौन सा है, तो ग्रेसी कह रही है एग्जाम सारे हैं, ऐसा तो नहीं हुआ ना. दोनों सेम ट्रैक पे थे ना, यानी कि एज अ लिसनर दोनों एक दूसरे को सुन रहे थे और एज अ स्पीकर दोनों अकॉर्डिंगली आंसर भी कर रहे थे एक दूसरे को. सो यस, कम्युनिकेशन में ये भी इम्पोर्टेंट है कि आपसे क्या पूछा जा रहा है आप उसी को ही रिलेटेडली आंसर कर रहे हैं. अपार्ट फ्रॉम इट, कैसे कॉन्वर्सेशन को इंटरेस्टिंग किया था अक्षिता ने, जब क्वेश्चन पूछा एग्जाम से रिलेटेड तो ग्रेसी ने भी नेक्स्ट क्वेश्चन उसी से रिलेटेड पूछा. कुछ ऑफ द ट्रैक तो सडनली उस टॉपिक तो नहीं पहुंच गई थी ना, उस चीज पर ही क्वेश्चन था ना. तो इसका क्या मतलब है कि हम जिसमें इंटरेस्टेड है हमारी ऑडियंस, हम वही बोले. तो हमारा लिसनर जिसमें इंटरेस्टेड है, हम उसी वही बात करें. तो ये सारे ट्रिक्स हैं, ये हैं हमारी इफेक्टिव कम्युनिकेशन के. और ग्रेसी के कम्युनिकेशन में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट थी जो आपने नोटिस नहीं करी, दैट वॉज जहां उसको वर्ड को एम्फसाइज करना है. फर्स्ट एग्जाम, फर्स्ट एग्जाम इंग्लिश है, उसने इंग्लिश और फर्स्ट एग्जाम लाउडली बोला था बाकी कॉन्वर्सेशन से. तुम्हें नहीं पता, एम्फसाइज, इसको हम बोलते हैं वॉइस मॉड्यूलेशन. तो इफेक्टिव, आज की हमारी थीम जो है वो इफेक्टिव कम्युनिकेटर पर है कि हम सब कैसे इफेक्टिव कम्युनिकेटर बन सकते हैं. बात हम सब करते हैं, इंटरैक्ट हम सब करते हैं, बट किसी का बात करने का तरीका इतना अच्छा होता है कि हम उसकी सारी बात सुनते हैं, और किसी का बात करने का तरीका इतना एंगेजिंग नहीं होता कि हम उसकी बात सुनते ही नहीं है, हम इधर उधर ध्यान कहीं और रहता है. ऑब्जर्व किया है कभी आपने ऐसा? गिव मी अ थम्स अप अगर आपने ऐसा ऑब्जर्व किया है कि जिसकी कॉन्वर्सेशन आपको अच्छी लग रही है, बात करने का ढंग अच्छा लग रहा है, आप उसकी बात सुन रहे हो, और जिसका नहीं लग रहा आप ट्रैक लूज कर देते हो. गिव मी अ थम्स अप इफ यू हैव ऑब्जर्व्ड इट. Okay, Ananya has given me a thumbs up, right? Gracie wants to add something. Yes, Gracie? Yes, ma'am. मैंने ऐसा मैम एक बार किया था कि मैम
जैसे नीचे टीवी चला होता है उसमें अम्मा पापा भागवत देखते हैं मैम, उसमें वो एक एपिसोड लगाते हैं जिसमें मैम एक बाबा इतनी स्लोली स्लोली गाते हैं, फिर तो मैम मैं ऊपर आ जाती हूँ। एंड मैम एक चैनल लगाती है जिसपे मैम बॉयज जो मैम वो बोलते हैं वो मैम बहुत अच्छा लगता है मुझे, तो फिर मैम वो मैं नीचे देखने लगती हूँ मैम, वो मुझे अच्छा लगता है। राइट, सो वी ऑल कैन बिकम इफेक्टिव कम्युनिकेटर्स, हम सब में वो स्किल है, सिर्फ हमें क्या करना है उस स्किल को कैसे अपनाएं हमें ये समझना है। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट है समझना कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है। क्या मतलब होगा आपके अकॉर्डिंग इफेक्टिव कम्युनिकेशन का या इफेक्टिव कम्युनिकेटर होने का? कैन एनीवन गेस? मैम अभी मैम एक चीज बतानी थी मैम, लाइक हम जब तारक मेहता देखते हैं तो हमें वो बोरिंग लगता है क्योंकि इसमें ज्यादा फन नहीं लगता हमें, लेकिन जब हम बागले की दुनिया देखते हैं तो हमें अच्छा लगता है। इवन ह्यूमर कॉन्वर्सेशन में अगर थोड़ा सा मजाक होगा तो आप डेफिनेटली सुनोगे, नहीं होगा तो आपका मन नहीं करेगा सुनने का। राइट, यस, वेरी ट्रू अक्षिता। सो एनीवन नोज द मीनिंग? ओके, इफेक्टिव कम्युनिकेटर या इफेक्टिव कम्युनिकेशन होता है लिसनिंग और स्पीकिंग। लिसनिंग आपकी ऐसी हो कि कोई कुछ बोल रहा है तो आप सब कुछ सुन रहे हो, ओके, और स्पीकिंग होता है कि आप ऐसा बोल रहे हो कि सब आपको सुन रहे हैं। तो अगर आप सबकी बात सुन रहे हो पूरी और अगर आप अपना मैसेज सब तक पहुंचा पा रहे हो, देन यू आर एन इफेक्टिव कम्युनिकेटर। अब इफेक्टिव कम्युनिकेटर में हमने सुना कि स्पीकिंग भी चाहिए लिसनिंग भी चाहिए, ठीक है, तो यानी इसके दो कॉम्पोनेंट्स हो गए, वर्बल कॉम्पोनेंट एंड नॉन वर्बल। वर्बल कॉम्पोनेंट में हमारा लैंग्वेज आता है कि हम क्या बोलते हैं कैसे बोलते हैं, ओके। नॉन वर्बल कॉम्पोनेंट में हमारा बॉडी लैंग्वेज आता है, हमारे एक्सप्रेशन आते हैं, जैसे आप सबने कहा आई कॉन्टैक्ट, वो नॉन वर्बल है, राइट? आपने कहा फोकस कर रही थी वो, उसको पता था, राइट, देखना है मैंने, नॉन वर्बल। वॉइस मॉड्यूलेशन नॉन वर्बल, कि मुझे किसी चीज पे एम्फसाइज अटेंशन डालना है तो नॉन वर्बल हो गया। आपकी मैम जब कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलती है तो उनकी आवाज थोड़ी सी हाई होती है ना, लिसन व्हाट आई एम सेइंग इज इम्पोर्टेंट नाउ, मैम थोड़ा सा लाउडली बोलती है ना इम्पोर्टेंट वर्ड के लिए, दैट्स वॉइस मॉड्यूलेशन, राइट? तो अब हम थोड़ा सा वर्बल और नॉन वर्बल को समझते हैं कम्युनिकेशन। ओके, नाउ मैं आपको दो सिचुएशंस अभी फर्स्ट सिचुएशन दे रही हूँ, ठीक है, अब फर्स्ट सिचुएशन सुनिए। टॉम, हाय हेनरी, हाउ आर यू? हेनरी सेज व्हाट्स अप ब्रो, देन टॉम सेज आई एम गोइंग फॉर अ वॉक, वुड यू लाइक टू जॉइन इन? हेनरी सेज आई एम हंग्री, आई वांट टू हैव समथिंग। क्या ये आपको इफेक्टिव कम्युनिकेशन लगा? गिव मी थम्स अप अगर लगा, गिव मी थम्स डाउन अगर नहीं लगा। ओके, ग्रेसी सेज था, व्हाट अबाउट अदर्स? ध्यान से सुनो, ध्यान से सोचो। टॉम ने पूछा हाउ आर यू, हेनरी ने उसको क्या आंसर दिया? व्हाट्स अप ब्रो, उसने ये नहीं कहा आई एम गुड हाउ अबाउट यू, तो यानी कॉन्वर्सेशन ऑफ ट्रैक थी, उसका आंसर क्वेश्चन से मैच नहीं हो रहा था। सिमिलरली टॉम ने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि मैं वॉक पे जा रहा हूँ, वुड यू लाइक टू जॉइन इन? वो क्या कह रहा है? I am feeling hungry, I want to have pizza. वो ये ऐसे जवाब दोगे या आप ये कहोगे no, I really can't join in right now because I want to go and have something. ये conversation better होता ना, off the track तो नहीं होता। तो effective communication two ways होती है, कि जो आप बोल रहे हो वो सामने वाला समझ रहा है और accordingly answer कर रहा है, और सामने वाला जो बोल रहा है आप समझ रहे हो और accordingly answer कर रहे हो, okay? तो ये इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं थी। अब इसको हम इफेक्टिव कैसे बना सकते थे आपके अकॉर्डिंग, क्या कर सकते हैं? इसके वर्बल कंपोनेंट में देखो, जो बात हो रही थी हम इसको कैसे इफेक्टिव बना सकते हैं? कैन एनीवन गेस? अधर्व प्लीज अनम्यूट एंड आंसर। यस मैम। कम्युनिकेशन कैसे इफेक्टिव बना सकते हो, वर्बल कंपोनेंट उसका देखो।
वर्बल यानी बोलने वाला लैंग्वेज, तो हम कैसे उसे इफेक्टिव या एंगेजिंग बना सकते हैं कि लोग हमारी बात सुने, तो हमें कैसे बोलना चाहिए? मैम हमें अच्छे से बोलना चाहिए। अच्छे का मतलब? मैम तमीज से। तमीज से, मैनर्स। तो मैनर्स में जब हम बात करते हैं तो हम किस चीज का ध्यान रखते हैं? वर्ड्स बोल सकती हूँ मैं कि हम वर्ड्स ऐसे चूज करें जो पोलाइट हो, रूड नहीं लगे, किसी को हर्ट नहीं करे, राइट? जैसे दैट, सो कैन आई से चॉइस ऑफ वर्ड्स, कि मेरे वर्ड्स में क्या यूज कर रही हूँ वो इम्पोर्टेंट है? प्लीज से यस और नो। यस मैम। ओके, और कुछ? आपने बोला मैनर्स, तो यानी मैनर्स का मतलब हमारी वर्ड्स, कि हम क्या वर्ड्स यूज करते हैं, और क्या हो सकता है वर्बल कंपोनेंट में? रितिका? यस मैम। प्लीज आंसर। वो आंसर देना था कि हम कैसे वो हम कैसे कर सकते हैं मैम, हम क्या बोलना चाहते थे आप बताओ? मैम हम कह रहे थे कि अगर हम उसे और अच्छे से बात करें और वर्ड अच्छे से बात करें, अच्छे से बात का मतलब को समझें, तो गलत गलत वर्ड मैम आएंगे नहीं अगर हम उन्हें ठीक से समझें तो। राइट, सो कैन आई से कि हम जब बात करें वो क्लैरिटी के साथ करें कि हम क्या कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, क्लैरिटी होनी चाहिए उसमें। ओके, ऑलराइट, सो यस, वर्बल कंपोनेंट में डेफिनेटली क्लैरिटी होनी चाहिए कि आप क्या बात करना चाह रहे हो, सामने वाले को समझ आए। अर्णव प्लीज अनम्यूट। यस मैम। और क्या होना चाहिए? चॉइस ऑफ वर्ड्स एक पॉइंट हुआ, सेकंड पॉइंट हुआ कि हम क्लैरिटी होना चाहिए कि हमें क्या बोलना है, और मैम जो दूसरे वाला बोल रहे हैं उसको ध्यान से सुनो और फिर मैम आंसर दो मैम उसका। राइट, तो यानी कि ध्यान से सुनो भी सही कि सामने वाला क्या बोल रहा है, एंड देन आंसर अकॉर्डिंगली। तो यानी कि जो कॉन्वर्सेशन है वो टू द पॉइंट होना चाहिए, ये नहीं कि वो कुछ और पूछ रहे हो और आप कुछ और बोल रहे हो। राइट, यस अर्णव, राइट पॉइंट। और अगर मैं अपनी डिफिकल्ट लैंग्वेज बोलूं, डिफिकल्ट वर्ड्स यूज करूं, किसी को सुनने में मजा आएगा अगर उसको वो वर्ड्स नहीं पता तो? गिव मी थम्स अप अगर आएगा, गिव मी थम्स डाउन अगर नहीं आएगा। कम ऑन क्विकली रिस्पॉन्ड। ओके, तनिष्का सेज नो, ग्रेसी सेज नो, अक्षता सेज नो, ऑलराइट, रितिका सेज नो, हर्ष सेज नो, ऑलराइट, सो डेफिनेटली नहीं आएगा। तो यानी कि वर्ड्स तो चलो इम्पोर्टेंट है, साथ में ये भी इम्पोर्टेंट है कि द पर्सन हुम आई एम टॉकिंग टू उसको वो लैंग्वेज और आती हो, और दूसरा जो आप वर्ड्स चूज कर रहे हो वो बहुत डिफिकल्ट नहीं होने चाहिए। ओके, और अगर मैं डिफिकल्ट सेंटेंसेस, लंबे लंबे सेंटेंसेस बोलूं तो कोई मुझे सुनना पसंद करेगा? यस नो? नो, तो आपके जो सेंटेंसेस हैं वो क्लियर और छोटे होने चाहिए कि सामने वाले को समझ आ जाए। बड़ी बड़ी लाइंस लिखोगे ना तो समझ नहीं आएगा, वो बोर हो जाएगा सुनते सुनते, है ना? तो ये सारा हमारा वर्बल कंपोनेंट होता है। आई जस्ट क्विकली समराइज, सबसे पहले वर्ड्स, कि आप किसी को हर्ट नहीं करो, ऐसी लैंग्वेज होनी चाहिए, क्लैरिटी होनी चाहिए आप क्या बोलना चाहते हो। थर्ड, योर लैंग्वेज शुड बी फ्लुएंट। अगर मैं अटक अटक के नर्वस होके बात करूं तो सामने वाला थोड़ा बोर हो जाएगा ना, तो फ्लुएंसी होनी चाहिए आपकी भाषा में, आपके बात करने में। क्लैरिटी ऑफ थॉट्स, आप क्या बोलना चाहते हो वो क्लियर होना चाहिए। ओके, लैंग्वेज जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो यूज करो, या सामने वाला जिसमें कंफर्टेबल है वो यूज करो। कॉन्वर्सेशन हमेशा दूसरे के इंटरेस्ट का होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अब मैं आपसे बात करने बैठ जाऊं मेरी कजन की वेडिंग की, आप मेरी कजन को जानते हो? नहीं जानते, तो आपको इंटरेस्ट आएगा मेरी किसी बात पे? नहीं। बट अगर मैं लेट से बात करती हूँ आपकी किसी मैम की वेडिंग की, अब वो मैम आपको पढ़ाती हैं,
तो आपको इंटरेस्ट आएगा ना सुनने में। तो हमें ये भी ध्यान देना होता है कि जिससे हम बात कर रहे हैं, जो भी हम बात कर रहे हैं, वो उसको इंटरेस्ट करती है या नहीं। सिमिलरली अगर किसी को फुटबॉल खेलना पसंद है, आप उससे ड्रॉइंग की बात करोगे, उसको इंटरेस्ट आएगा नहीं आएगा, राइट। तो अगेन ये भी इम्पोर्टेंट है ध्यान देना हमें कि हम ये बात करें जो सामने वाले को इंटरेस्ट दे और हमारे वर्ड्स सिंपल हो कि सामने वाला समझ सके, लैंग्वेज क्लियर हो और सेंटेंसेस छोटे और सिंपल हो, ना कि डिफिकल्ट और मुश्किल। सामने वाले को बहुत एफर्ट अगर डालना पड़ेगा ना समझने में तो वो नहीं समझेगा, वो छोड़ देगा अपनी ट्रैक। अब उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या सब आता है? आपका फेशियल एक्सप्रेशन। अब अगर बात उदास होने वाली है और मैं ऐसे करके उससे बात करूं, व्हाट द पर्सन विल फील लाइक? आप उदास हो, आप बैठे हो, मेरे मार्क्स कम आए हैं, ठीक है? मैं कहूँ अच्छा मेरे मार्क्स कम आए हैं, आपको क्या लगेगा? आपको अच्छा लगेगा या आपको बुरा लगेगा? बुरा, राइट। तो अगर सामने वाला सैड है तो प्लीज आप भी अपना एक्सप्रेशन उसी तरीके से देंगे, ओके? अगर वो हैप्पी है तो आप भी हैप्पी लुक देंगे। उसके अलावा हमारा पोस्चर, हम कैसे बैठे हैं। अब अगर कोई आपकी बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं है ना, तो वो ऐसे होके बैठेगा, वो फेस भी देखो कैसे बना रहा है। हाँ हाँ, वो ऐसे करेगा। और सेम आपके साथ है, अगर आपको किसी बात अच्छी नहीं लग रही आप भी ऐसे करोगे। तो हमारी बॉडी लैंग्वेज हमेशा ऐसे होनी चाहिए, बोलते टाइम हम ऐसे शोल्डर्स पीछे की तरफ कि हम कॉन्फिडेंट है हम क्या बोल रहे हैं, और सुनते टाइम भी हमें एक्टिव लिसनिंग करनी है, शोल्डर्स पीछे की तरफ और हैंड्स हमारे हमेशा ऐसे लैप पर कि हम सुन रहे हैं, ओके? तो एज अ स्पीकर, एज अ लिसनर, आपको दोनों टाइम अपने बॉडी पे, अपने पोस्चर पे ध्यान देना है। वो ऐसे गिरा स्लाउचिंग वाला, यानी यू आर नॉट इंटरेस्टेड। फेशियल एक्सप्रेशंस, अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हो तो आप ऐसे होंगे, राइट? इट्स नॉट गोइंग टू हेल्प। सो बी केयरफुल कि आपके फेस पे तो कोई एक्सप्रेशंस नहीं आ रहे, सामने वाले एक्सप्रेशंस भी ऑब्जर्व करते हैं। उसके अलावा आई कांटेक्ट आप सबने बता दिया था। एक और मैंने ग्रेसी से जो पॉइंट आपसे शेयर किया था कि जब आप बात कर रहे हो तो किसी इंपॉर्टेंट चीज के लिए आप थोड़ा सा वॉइस राइज करो एंड देन गो बैक टू नॉर्मल। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट अगेन, जब आपको किसी को कुछ इंपॉर्टेंट बताना है तो, ओके? एंड लास्टली जेस्चर्स, आपने ऑब्जर्व किया होगा, व्हेनेवर आई टॉक आई जनरली यूज माय हैंड्स व्हेन आई एम टॉकिंग, मैं ऐसे नहीं बैठ जाती, राइट? सो दीज आर जेस्चर्स। तो जेस्टर से क्या है, पर्सन इज एंगेज्ड। तो अगर आप खड़े होके बात कर रहे हो तो आप अपनी जगह बदल सकते हो, एक जगह पे खड़े नहीं होना। सो ऑल दीज एक्चुअली मेक यू एन इफेक्टिव कम्युनिकेटर, ओके? सो लेट्स हैव अ क्विक रिकैप ऑफ दिस बाय अ वीडियो। इट्स अ वेरी स्मॉल वीडियो दैट आई विल प्ले फॉर यू ऑल। एंड टुडे वी आर दिस थीम चिल्ड्रन will be doing in two classes. आज हमने emphasize किया है speaking पर, speaking में verbal part and non-verbal. Non-verbal आपके expressions and body language है, verbal आपके words है, language है, okay? आज हमने part one को cater किया है, next class में हम part two को cater करेंगे. But let's quickly just sum this up through a video. Okay, is the screen visible to you all? Gracie, can you see the screen? Okay, it's there. Right, thanks for that. Conversation must-haves. Keep your eyes. Is it clear? Can you all hear and watch it? Just give me a thumbs up if you can. Ritika, okay, you've given a thumbs up, right? Dikh raha hai, samajh aa raha hai. All right. Okay, Harsh has given. Thank you, Harsh. Okay, right. Ananya, just check your network connection beta because majority of the people can see. Ma'am, I think the video is visible, right? Because children are giving thumbs up. Yes, ma'am, it is clearly visible. All right, thank you. And...
eyes on the speaker. Stay on topic. Take turns talking. Let the other person speak. Ask questions and make comments to let the other person know you care about what. Conversation must-haves. Keep your eyes on the speaker. Stay on topic. Take turns talking. Let the other person speak. Ask questions and make comments to let the other person know you care about what they are saying. Say hello to Jimmy and Mandy. They are having a conversation about lunchtime. Jimmy says, "I'm so hungry. I really want some pizza." Mandy replies, "I really want a cat." Is Mandy staying on topic? Can you see? Jimmy is talking about food and Mandy is talking about cat. So conversation ka koi connection nahi hai, so it's not effective. Let's try that again. I'm so hungry. I really want some pizza. Me too. I want a burger. Way to go, Mandy. You made a comment that was on topic. Say hello to Kendall, Matt, Jeffrey, and Sophia. They are having a conversation at the museum on a field trip. Can you name all the things they are doing that is making this a good conversation? Say hello to Kendall, Matt, Jeffrey, and Sophia. They are having a conversation at the museum on a field trip. Can you name all the things they are doing that is making this a good conversation? Okay, so hello, Riley. How was your weekend? It was good. I went to the park. So can you see it's coming in sync? So that's effective communication. Meet Derek and Amelia. As you can see, Derek is talking to Amelia all about his interests. So now Derek is talking about my dog is, Fortnite is the best, I love the park. But Amelia ko koi interest hi nahi aa raha. Can you see she's almost like disinterested, uski eyes band ho rahi hai, she's yawning, right? So why? Because he's only talking about himself. So that's not effective. Aapko samne wale ke interest ka baat karna hai. Why do you think Amelia looks sad? What should Derek do? Let's review. Here's what to do in a conversation. Try to keep your eyes on the speaker. Stay on topic. Take turns talking and ask questions or make comments to keep the conversation going. Thank you for watching this video. So that's the end of it. And so I'll just share the homework with you. You have to, just a second, I let you know it's page number 82, I guess, that you have to answer. Yeah, please do page number 82 of your book. There's a small story there. And after story, there are a few questions, okay? Do page 82 of your book. Right, so see you all. Have a wonderful day. And next class, we'll continue with the topic to understand the part two of being effective communicator. And believe it or not, you all can be effective communicators if you apply these skills. Okay, with this, we wind up with today's session. And I just have one request to make. It will be great if you all start speaking up, because then this class will be boring for me. And if it's boring for me, I may sleep in between. Okay, so I don't want to sleep. Be very clear on that. Come back the same way. Jaise aap answer pehle karte the, be the same. All right, bye. And all the best for your exams.